पायल जी आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। पायल जी, रिंगटोन आपको पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। उससे पहले अगर किसी को भी अपना नाम का रिंगटोन बनवाना है तो कमेंट में अपना नाम बताएं, हम आपके लिए नया रिंगटोन बना के देंगे। तो चलिए पायल जी आपके लिए रिंगटोन स्टार्ट करते हैं। तो पायल जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, कोई आपको बार बार कॉल कर रहा है, प्लीज़ पिकअप द कॉल पायल जी। मिसेस पायल प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिसेस पायल, आपको बार बार कोई कॉल कर रहा है, एक बार कॉल उठाएं, बात करें और जाने कौन आपको कॉल कर रहा है। मिसेस पायल प्लीज़ पिकअप द कॉल।